यार एआई बॉट ने रोबोटिक स्नीज किया, एम्प्लॉय फायर हो गया। एचआर ने तुरंत कॉल रिकॉर्ड की, एविडेंस मिल गया। बेंगलुरु टेकी सोचा, सिक कॉल एआई से बॉस को नहीं पता। पर एआई ग्लिच मोड में मेटालिक स्नीज निकाल दिया। ऑफिस में बहुत एसयूडी, सब हंस रहे, एचआर माइक ऑन कर दिया। रिकॉर्डिंग के बाद बॉस ने तुरंत टर्मिनेशन लेटर भेजा। लेसन, एआई टेस्ट करो, बिना ओवरसाइट मैथ यूज करो। नहीं तो ऑफिस ड्रामा तुम्हारे रील्स पे वायरल हो जाएगा। अब से सिक कॉल में ह्यूमन वॉइस ही बेस्ट है ब्रो। वीडियो मस्त लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करो।